me Babita Kaurab, your English teacher, and welcome back in your English class. Today we will study class 5th English lesson 11. The name of our lesson is Bunnies at the Mall. Bunnies mall mein. So let's start our lesson. Mall is a place where people go for shopping. Mall ek aisi place hoti hai jahan par log shopping ke liye jaate hain. Let's read this story where in the bunnies are going to the mall for shopping. So, हम ये story read करेंगे जिसमें bunnies mall जाते हैं shopping करने के लिए. Let's see what they do at the mall. आओ देखते हैं उन्होंने mall में क्या किया. Characters, कौन कौन से character हैं? Narrator means जिसने lesson write किया है. Mrs. Bunny, Bunny 1, Bunny 2. Narrator. It was almost spring and all the little bunnies in the bunny family were getting ready to go shopping. Spring season था और bunny family में जितने भी little bunnies थे means जो children थे वो shopping जाने के लिए ready हो रहे थे, तैयार हो रहे थे. Mrs. Bunny, उनकी mother ने उनसे क्या कहा? Hurry up, breakfast is ready. उन्हें कहा जल्दी करो, breakfast तैयार है. Bunny 1, 2. Yes, mommy. Bunny 1. Mom, I can't find my shoes. Bunny Bun ने कहा कि Mom, मुझे अपने shoes नहीं मिल रहे हैं. Mrs. Bunny, they are under your bed. वो तुम्हारे bed के नीचे हैं. ये देखो picture में दिख रहा है, bed के नीचे रखे हैं. Bunny 2, Mommy, where is my green shirt? वो कहता है कि मेरी green shirt कहाँ पर रखी है? तो Mrs. Bunny उसे बताती हैं कि it is in the closet. Closet means अलमारी. ये closet में है. Bunny 1, 2. Mommy, help us get dressed. वो कहते हैं कि मम्मी हमारी dressed होने में means तैयार होने में हमारी help करो. Narrator, Mrs. Bunny help all the little bunnies get dressed. Mrs. Bunny little bunnies की help करती हैं ready होने में. Mrs. Bunny, now go to the kitchen and have breakfast. आप किचन में जाओ और अपना ब्रेकफास्ट करो. I have made those delicious carrot cupcakes you love. मैंने बहुत ही स्वादिष्ट कैरेट कपकेक्स बनाए हैं जो तुम लोगों को बहुत ही पसंद हैं. Bunny 1, 2. Yes, mommy. Narrator. When they finished their breakfast, Mrs. Bunny said. और जब उनने अपना ब्रेकफास्ट फिनिश कर लिया तो Mrs. Bunny ने कहा, Get in car, we are going to the mall. कि कार में आ जाओ, हम लोग मॉल जा रहे हैं. Bunny 1, 2. Yeah. Bunny 1. I am very happy. I like to go to the mall. मैं बहुत खुश हूँ और मुझे मॉल जाना बहुत अच्छा लगता है. Bunny 2. Mom, will you buy me an Easter basket? Mom, क्या आप हमारे लिए Easter basket खरीदेंगी? Mrs. Bunny, yes, I will. हाँ, मैं खरीदूंगी. But only if you behave properly. लेकिन अगर तुम लोग अच्छे से बिहेव करोगे तभी खरीदूंगी. Narrator, they finally go to the mall. और वो लोग finally mall पहुंच जाते हैं. Since they were very excited, they made a lot of noise. क्योंकि वो लोग बहुत excited थे mall जाने के लिए, इसलिए वो लोग वहाँ पर बहुत मस्ती करते हैं, बहुत noise करते हैं. Mrs. Bunny, be quiet. You are making a lot of noise and I am getting a headache. Mrs. Bunny उनसे कहती हैं कि चुप रहो, तुम लोग बहुत noise कर रहे हो और मेरा headache होने लगा, means मेरा सिर दर्द करने लगा है. Narrator, but the bunnies were running and jumping in the mall. लेकिन bunnies क्या करते हैं? Mall में यहाँ वहाँ दौड़ते हैं, jumping करते हैं. Mrs. Bunny, you will not get your Easter basket. फिर मिसेस बनी उनसे कहती हैं कि तुम लोगों को अपने ईस्टर बास्केट नहीं मिलेगा. बनी वन, वी विल बी गुड मॉमी. वो कहते हैं हम लोग अच्छे से बिहेव करेंगे. बनी टू, यस वी प्रॉमिस. हाँ हम प्रॉमिस करते हैं. नैरेटर, द लिटिल बनीज वर वेरी गुड इन द मॉल. लिटिल बनीज बहुत अच्छे से बिहेव करते हैं मॉल में. सो मिसेस बनीज बॉट ईच वन ऑफ देन एन ईस्टर बास्केट. इसलिए मिसेस बनी उन लोगों को एक एक ईस्टर बास्केट खरीद के देती हैं. ईस्टर बास्केट मीन्स जिसमें बहुत सारे टॉयस, बहुत सारी थिंग्स थी. बनी 1, 2, थैंक यू मम्मी. और वो अपनी मम्मी को ईस्टर बास्केट के लिए थैंक यू करते हैं. बनी 1, लुक एट द कलरफुल एग्स माइन हैज. देखो मेरे पास कलरफुल एग्स हैं. बनी 2,
वाओ, माइन हैज द टॉय आई ऑलवेज वॉन्टेड, और मेरे पास टॉयज हैं जिनकी मुझे हमेशा जरूरत थी। मिसेस बनी, वुड यू लाइक अ स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम, क्या तुम लोग स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम पसंद करोगे। बनी वन टू, यस। नैरेटर, द लिटिल बनीज हैड एन आइसक्रीम कोन ईच बिफोर दे लेफ्ट द मॉल, और फिर लिटिल बनीज आइसक्रीम कोन खाते हैं मॉल से निकलने से पहले। मिसेस बनी, लेट्स गो होम नाउ, योर फादर मस्ट बी वेटिंग फॉर अस, चलो अब घर चलते हैं, तुम्हारे फादर हमारे लिए वेट कर रहे होंगे। वनी वन टू, थैंक यू मॉमी फॉर अ वंडरफुल डे एट द मॉल, और वो अपनी मदर को थैंक यू करते हैं कि उन्होंने बहुत अच्छा दिन उनका इंजॉय करवाया मॉल में। नाउ न्यू वर्ड्स, क्लोजेट मीन्स अलमारी, डिलीशियस मीन्स स्वादिष्ट, कप केक्स केक बनते जो कप में, प्रॉपरली अच्छे से, एक्साइटेड उत्तेजित होना, कलरफुल रंग बिरंगा, स्ट्रॉबेरी स्ट्रॉबेरी एक फ्रूट है गुलाबी रंग का होता है, वंडरफुल वंडरफुल मीन्स अद्भुत। नाउ एक्सरसाइज असेसमेंट, लेट अस सी व्हाट वी हैव लर्न्ड, कॉम्प्रिहेंशन। क्वेश्चन नंबर ए, हु सेड टू हूम, किसने किससे कहा। फर्स्ट, हरी अप ब्रेकफास्ट इज रेडी, किसने कहा था। मिसेस बनी सेड टू चिल्ड्रन, मिसेस बनी ने अपने बच्चों से कहा। आई एम वेरी हैप्पी, बनी वन सेड टू मिसेस बनी, बनी वन ने मिसेस बनी से कहा। नेक्स्ट नेक्स्ट इज यस मॉमी, बनी वन टू सेड टू मिसेस बनी। यस वी प्रॉमिस, बनी टू सेड टू मिसेस बनी। लुक एट द कलरफुल एग्स माइन हैज, बनी वन सेड टू बनी टू। नाउ क्वेश्चन नंबर बी, राइट टी फॉर ट्रू एंड एफ फॉर फॉल्स स्टेटमेंट्स, ट्रू के लिए टी राइट करेंगे और फॉल्स के लिए एफ। ऑल द टैडीज इन द टैडी फैमिली वर गेटिंग रेडी, क्या हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि ऑल नहीं हो रहे थे, फादर नहीं हो रहे थे उनके रेडी, चिल्ड्रन हो रहे थे। ग्रीन शर्ट वॉज इन द कबर्ड, ट्रू। वनी वन वॉज वेरी सैड, वनी वन सैड था, फॉल्स। दे वर गोइंग टू द मॉल, वो मॉल जा रहे थे, ट्रू। द लिटिल बनीज हैड एन आइसक्रीम कोन, सबने आइसक्रीम कोन ईट की, तो ये भी क्या हो जाएगा, ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सी, फिल इन द ब्लैंक्स। फर्स्ट, इट वॉज ऑलमोस्ट स्प्रिंग, दे वर गोइंग टू मॉल, कहाँ जा रहे थे वो, मॉल। द बनीज वर रनिंग एंड जंपिंग इन द मॉल, बनीज रन कर रहे थे और जंप कर रहे थे मॉल में। द लिटिल बनीज हैड एन आइसक्रीम कोन ईच बिफोर दे लेफ्ट द मॉल, और फिर उन्होंने मॉल से निकलने से पहले आइसक्रीम कोन ईट की। लिटिल बनीज थैंक्स डियर मॉमी फॉर द वंडरफुल डे इन द मॉल। नाउ क्वेश्चन नंबर डी, लेट्स आंसर द क्वेश्चंस गिवन बिलो। क्वेश्चन नंबर वन, हु ऑल वर गोइंग टू द मॉल, कौन मॉल जा रहे थे, तो आंसर इज लिटिल बनीज एंड देयर मदर वर गोइंग टू द मॉल। लिटिल बनीज एंड देयर मदर वर गोइंग टू द मॉल, लिटिल बनीज और उनकी मदर मॉल जा रहे थे। क्वेश्चन नंबर टू, नेम द मेंबर्स ऑफ द बनी फैमिली, बनी फैमिली के मेंबर्स कौन कौन थे। मिस्टर एंड मिसेस बनी, बनी वन एंड बनी टू। क्वेश्चन नंबर थ्री, वेयर वॉज द ग्रीन शर्ट, ग्रीन शर्ट कहाँ पे थी। इट वॉज इन द क्लोजेट, कहाँ थी, क्लोजेट में, अलमारी में। क्वेश्चन नंबर फोर, हु हेल्प बनीस टू गेट ड्रेस्ड, बनीस को ड्रेस्ड होने में, तैयार होने में किसने हेल्प की, तो आंसर इज देयर मदर हेल्प देम टू गेट ड्रेस्ड, उनकी मदर ने उनकी हेल्प की। क्वेश्चन नंबर फाइव, व्हाट वर बनीज डूइंग इन द मॉल, बनीज मॉल में क्या कर रहे थे, तो आंसर इज बनीज वर रनिंग एंड जंपिंग इन द मॉल, बनीज मॉल में रन कर रहे थे, दौड़ रहे थे और जंप कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, व्हाट डिड द बनीज प्रॉमिस टू देयर मॉमी, बनीज ने अपनी मॉमी से क्या प्रॉमिस किया, तो आंसर इज दे प्रॉमिस्ड टू बी गुड टू देयर मॉमी, उन्होंने प्रॉमिस किया कि वो गुड रहेंगे, अच्छे से रहेंगे। नाउ वर्ड वर्ल्ड,
क्वेश्चन नंबर ई, राइट द अपोजिट्स ऑफ दीज वर्ड्स, वर्ड्स के अपोजिट राइट करना है. फर्स्ट फर्स्ट, लास्ट, क्लीन, क्लीन मीन्स साफ, डर्टी मीन्स गंदा, फार, फार मीन्स दूर, नियर, नियर मीन्स पास, ओल्ड, ओल्ड मीन्स पुराना, न्यू, न्यू मीन्स नया, अप, अप मीन्स ऊपर, डाउन, डाउन मीन्स नीचे, बिग, बिग मीन्स बड़ा, स्मॉल, स्मॉल मीन्स छोटा, गुड, गुड मीन्स अच्छा, बैड, बैड मीन्स बुरा, टॉल, टॉल मीन्स ऊंचा, शॉर्ट, शॉर्ट मीन्स नीचा. नाउ ग्रामर फन. क्वेश्चन नंबर एफ, लुक एट द पिक्चर्स एंड फिल इन द ब्लैंक्स विद करेक्ट प्रपोजिशंस फ्रॉम ब्रैकेट्स. करेक्ट प्रपोजिशन से ब्रैकेट को फिल करना है. फर्स्ट, करण इज हाइडिंग अंडर द टेबल. करण कहाँ है? टेबल के नीचे. अंडर मीन्स नीचे. सेकेंड, द पपी इज इन द टब. पपी कहाँ है? टब के अंदर. तो क्या आ जाएगा? इन. द हैट इज ऑन द कारपेट. हैट कहाँ है? कारपेट पर. तो क्या आ जाएगा? ऑन. द मंकी इज ऑन द ट्री. मंकी कहाँ है? ट्री पर. द कैट इज इन फ्रंट ऑफ द टेलीविजन. कैट टेलीविजन के सामने है. तो क्या आ जाएगा? इन फ्रंट ऑफ द टेलीविजन. नाउ राइटिंग स्किल्स. You visited a mall with your family. What did you do there? How did you feel? Make a diary entry. This is your homework. Means आप मॉल में जाते हैं, आपको वहाँ कैसा लगा, आपने कैसा फील किया, ये आपको राइट करना है. So students, here your lesson 11 is completed. Thank you. Have a good day.